ये बेड आपकी जान बचा सकता है। दरअसल ये है एंटी अर्थक्वेक बेड। जब भी भूकंप आता है तो तब कंपन बेड के एक्सेलेरोमीटर सेंसर द्वारा डिटेक्ट कर लिया जाएगा और सोया हुआ इंसान इस बेड के अंदर घुस जाएगा। इस बेड के अंदर वो सारी चीजें मौजूद है जो आपकी जान बचाने के लिए काफी है, जैसे कि खाना, पानी, मेडिकल सप्लाई। और बस इतना ही नहीं, इसमें फायर फाइटिंग इक्विपमेंट रखने की भी जगह है और मलबे से निकाले जाने तक वो व्यक्ति आराम से बेड के अंदर ही कैद रहकर टीवी देख सकता है। और आपका इस एंटी अर्थक्वेक बेड के ऊपर क्या राय है, कमेंट्स में बताइएगा जरूर।